ବିରତି ପରେ କାର୍ତ୍ତିକ ମହାତ୍ମ୍ୟର ଏ ପୁଣ୍ୟ ଅଗଣାକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଇଲା ବେଳେ ଯେଉଁ କନ୍ୟାରତ୍ନର କଥା କହୁଛନ୍ତି ନାରଦ ମହାମୁନି ବତେଇ ଦେଇଛନ୍ତି ଠିକଣା। କହିଲେ କନ୍ୟାରତ୍ନ ଅଛି, କହିଲେ କେଉଁଠି ଅଛି? ନା ଦେବଦେବ ଅକର୍ମ କର୍ମଦାୟକ ମଙ୍ଗଳମୟ ଭଗବାନ ଶଙ୍କର କୈଳାସଧିପତି ତାଙ୍କ ଘରଣୀ ଶୈଳାଧିରାଜ ତନୟା ମା ପାର୍ବତୀ ତୋ ପୁରରେ ନାହାନ୍ତି, ଶିବ ଘରଣୀ ତୋ ପୁରରେ ନାହାନ୍ତି। ହୁଏତ ତୋ ଘରେ ଲକ୍ଷ୍ମୀନାରାୟଣ ଅଛନ୍ତି, ହୁଏତ ତୋ ଘରେ ବୃନ୍ଦାବତୀ ଭଳି ପତ୍ନୀ ଅଛି, ହୁଏତ ତୋ ଘରେ ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜସଭାରେ ନର୍ତ୍ତନ କରୁଥିବା ନର୍ତ୍ତକୀମାନେ ଅଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ନାହାନ୍ତି ମହାଦେବଙ୍କ ଘରଣୀ ଶୈଳାଧି ରାଜତନୟା ମା ପାର୍ବତୀ ନାହାନ୍ତି। ଜାଣିଛୁ ଜାଣିଛୁ କୌଣପ ସମ୍ରାଟ ସେ ପାର୍ବତୀ କେମିତିକା? ମୁଣ୍ଡ ଭିତରେ ପାଗଳ ହେଇଗଲା ଦୈତ୍ୟ, ଚିନ୍ତା କରିପାରିଲାନି କ'ଣ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ସତରେ କ'ଣ ସେ ପାର୍ବତୀ ଏତେ ସୁନ୍ଦର? ଏକଥା ପଚାରିବା ପାଇଁ ଦୈତ୍ୟ ଗୋଟେ ପ୍ରାସଙ୍ଗିକ କଥା କହିଛି, ସାମାଜିକ କଥା କହିଛି। ସାମାଜିକ ନ୍ୟାୟରେ ସୁନ୍ଦରତାକୁ ପରିକଳ୍ପନା କରୁଛି ମୂର୍ଖ ଦୈତ୍ୟ ଜଳନ୍ଧର। ପଚାରି ବସିଛି, ମୋ ରାଜଦରବାରରେ ବସବାସ କରୁଥିବା ନାରୀମାନେ ସୁନ୍ଦର ନା ପାର୍ବତୀ ସୁନ୍ଦର? ଆଉ ଗୀତରେ ଗୀତରେ କାବ୍ୟରେ କାବ୍ୟରେ ମହାଦେବ ଦାସ ମଧ୍ୟ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି ପଦ୍ମ ପୁରାଣରେ କାର୍ତ୍ତିକ ମହାତ୍ମ୍ୟରେ। କ'ଣ କହୁଛି ଦୈତ୍ୟ ଟିକେ ଶ୍ରବଣ କରନ୍ତୁ। ଭମୁନି କହ ମତେ ସତ, ଈଶ୍ୱର ଘରଣୀ କେ ମନ୍ତ, କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦରୀ ନାମ କେଶ, ବିଶେଷୀ କହ ବ୍ରହ୍ମ ଶେଷ, ମୋର ଘରଣୀ ବୃନ୍ଦାବତୀ, ଏଥୁ ଯେ କେଡ଼େ ରୂପବତୀ, ଆବର ପସରା ଗଣେ, ରୂପେ ସୁନ୍ଦରୀ ଜଣେ ଜଣେ, ରମ୍ଭା ମେନକ ତିଳ ତମା, ଏହାଙ୍କୁ ନାହିଁ ଯେ ଉପମା, ଉର୍ବଶୀ ଚିତ୍ର ରେଖା ମୂଳେ, ଦେଖିଲେ ମୁନି ମନ ଟଳେ, ନରୀ ବିଦ୍ୟା ଧରି ଶୋଭା, ମୁଖେ ବିକାଶେ ଚନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଭା, ଏମାନେ ଅଛନ୍ତି ମପୁର, ଦେଖି ଅଛ ତ ମୁନିବର, ଆବର ଭଗିନୀ ମର ମା, ସର୍ବଲାବନ୍ୟ ନିଧି ସୀମା, କୋଟିଏ ଗଣେଶ ଲକ୍ଷଣୀ, ସର୍ବସ୍ଥିରଙ୍କ ଶିରମଣି, ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଘରଣୀ, ସେହି ମୋ ପୁରେଛନ୍ତି ପୁଣି। ଏତେ କଥା ବୁଝେଇ ଦେଇ ରାକ୍ଷସ ଗୋଟେ ତୁଳନାତ୍ମକ ଚିତ୍ର ଥୋଇଛି ନାରଦଙ୍କ ଆଗରେ। ହେ ଯତିଶ୍ରେଷ୍ଠ, ହେ ମୁନିଶ୍ରେଷ୍ଠ, ଶୁଣିବା ହୁଅନ୍ତୁ। ମୋ ଘରେ ଅଛନ୍ତି ଗୋବିନ୍ଦାଙ୍ଗ ବିହାରିଣୀ ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀ ଠାକୁରାଣୀ, ମୋ ଘରେ ଅଛନ୍ତି ବୃନ୍ଦାବତୀ ଭଳି ପତ୍ନୀ, ମୋ ଘରେ ଅଛନ୍ତି ସ୍ୱର୍ଗର ଅପ୍ସରାଗଣ। ଏମାନଙ୍କ ସୁନ୍ଦରତା ଠାରୁ କ'ଣ ଶିବର ଘରଣୀ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର? ଏକଥା ପଚାରି ବସିଲା ବେଳେ ହୁଏତ ନାରଦଙ୍କର ଉତ୍ତରଟା ଏଇଆ ହେଇଥିବ। କେମିତି ନା କବିକୁଳ ତିଳକ କାଳିଦାସ ତାଙ୍କ ଭଳି ସୁନ୍ଦରତା ବର୍ଣ୍ଣନା କରିବା ହୁଏତ ଜଗତରେ ବିରଳ। କବିକୁଳ ତିଳକ କାଳିଦାସଙ୍କ ଭାଷାରେ ପାର୍ବତୀ କେମିତିକା? ନା ତୟା ପ୍ରବୃଦ୍ଧା ନନ ଚନ୍ଦ୍ରକାନ୍ତ୍ୟା ପ୍ରଫୁଲ୍ଲ ଚକ୍ଷୁ କୁମୁଦ କୁମାର୍ଯ୍ୟା ପ୍ରସନ୍ନ ଚେତ ସଲିନ ହସ୍ୟ ବୋଭୂତଂସ ମୃତ୍ୟା ଶ୍ରୁତ୍ୟାମାନ ଶରଦ ବଲୋକେ। କାଳିଦାସ କବିକୁଳ ତିଳକ କାଳିଦାସ କହିଲେ କହିଲେ ଶରତ ଚନ୍ଦ୍ର ସବୁଠୁ ସୁନ୍ଦର, ବସନ୍ତ ଋତୁରେ ପ୍ରକୃତି ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର, ତାଠୁ ଯଦି ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ତମ ରୂପ କୌଣସି ଥାଏ ସେ ରୂପଟା ହେଉଛି ମୋ ମାର। ଜଗତ ଯାହାକୁ ମାତା ବୋଲିକରି ଗଣନା କରେ ସେଇ କାଳିଦାସ ପୁଣି ବତେଇଛନ୍ତି କହିଲେ ସେ ମାତା ପିତାଙ୍କୁ।
जगत वंदना करे नारद महामुनि ठीक से कथा कहउचंती कलारे शुण शुण कौणप सम्राट खाली एतिक भावना लक्ष्मी नारायण को रखी देछु बोली मन भितर भावुछ कि सर्वत्र रखी देलु बोली ना ये जगत जहाँ को पिता माता बोल कर वंदना करी कहले बागार्थ विव संप्रुक्त बागार्थ प्रतिपत्त जगत पितर वंदे पार्वती परमेश्वर पार्वती परमेश्वर कहले से पार्वती आउ से ईश्वर ये दिज तो पाखे डांति जदि पारुचु से पार्वती की नहीं क्रिया एक कथा कहिला बळकु याकु मध्य काव्यिक चिंता चेतना भितर प्रकाश करिसंती महादेव दास कहले से पार्वती ब्रह्मा तांक रूप रचना करि पारि नाहंती रूप रचना करूथिले जे अभाव पड़िला बोली ताकु समुद्र बक्ष को फिंगी देले से होछंती लक्ष्मी तेणु पार्वती रूप से कम किंतु हे धीमंत मंडली एठी गोटे शब्द प्रयोग होइछि जो शब्द होची ये पुराण भितर गोटे सुंदर शब्द एठी लक्ष्मी की कन्या रत्न कहा जाइनी सरस्वती की कन्या रत्न कहा जाइनी किंतु नारद कहउचंती पार्वती कन्या रत्न बोली ये होची शंका ये शंकार समाधान करिबा निहाती अपरिहार्य काहेकि लक्ष्मी की कन्या रत्न कहिलेनी सरस्वती की कन्या रत्न कहिलेनी पार्वती की कन्या रत्न बोली कहिले कारण कारण होची एठी कौन कारण ना पार्वती होउचंती नारी जन्मर सार्थकता आउ सर्वसमर्थ पुरुष होउचंती भगवान शंकर नारी जन्मर सार्थकता कौठे आसे ना संसार करिब संतान वत्सला हब संतान माने योग्य संतान हेबे परिवार संपूर्ण परिवार रे परिपोषण हब आउ से परिवार पितृकूल तारणायच भाव रे परिगणित हब ये सबु कथा संपूर्ण हेची माँ पार्वती पाखरे तेणु से स्वयं संपूर्णा से कन्या रत्न अपूर्व सुंदर दिव्य चेतनार भव्य दिव्य रूप रसराज रसिकेन्द्र भोली भगवान स्वयं नारायणंकर अपूर्व दिव्य दामोदर मासर ये पवित्र सकाळ रे आपण मानंकु पूर्ण थरे स्वागत जणैला बळे कथा वस्तु को जोंठ विराम देथिले जोंठ विश्राम देथिले सही कथा सही गाथा सही तत्व आ तथ्य को पुणी परिवेषण करबा को गला बळे से दिन जतिश्रेष्ठ नारद महामुनि पहुंची जाइछंती कोंठी ना जलंधरर सिंह द्वार रे आ जलंधरर सिंह द्वार रे नारद महामुनि पहुंचिछंती बोली जानिबा को बाकी नाही काहे कि ना ये मुनि जो जागा रे पहुंची जानती से जागा त नारायणमय हो जाए आउ से अपूर्व चिंता चेतना भितरे से दिन मध्य जलंधरर राजसभार राजद्वार बा सिंहद्वार सम्मुखरे सुभुचि अपूर्व भावरे से नारायणर नाम आउ पवित्र कार्तिक मासर ये पुण्य सकाळरे आपण माने मध्य श्रवण करिबा हुवंतु श्रीमन नारायण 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 श्रीमद नारायण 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 हरि नारायण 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 हरि नारायण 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 भजमन नारायण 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 कृष्ण नारायण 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 सेई नारायण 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 नाम को जप करी करी पहुंची जाइथिबा मुनि श्रेष्ठ को आदर सहकारे सम्मान सहकारे पाछोटी नैछि राजा जलंधर राजसभा रे सुआसन दैछि पदवंदना करिछि मुनि को उद्देश्य रे हाथ जोड़ी कर प्रार्थना करिछि हे जतिश्रेष्ठ हे मुनिवर हे ब्रह्मानंदन काहे कि आगमन किमर्थे गमन काहे कि आसिछंती प्रभु कौ कार्य दरकार पड़ा जलंधर राजदरबार को बुली आसवाक काहीक मन बलैले नारद महामुनि चारिआड़ दृष्टि निक्षेप करुचंती निक्षेप करी करी नारद महामुनि जो जो कथा कहउचंती से कथार हुए तो से दिन आश्चर्य होइछि राक्षस नारद महामुनि जहाँ कहती से कथा को भाषा परिप्रकाश करने
काविक चिंता चेतन महादेव दास सुंदर भाव कार्तिक महात्म परिप्रकाश करेखिंट महादेव दास आसतु श्रवण करने पद्म पुराण रे कार्तिक महात्म तरण गरे जेते लोक ईश्वर संपद अधिक भोग करन्ति के कियो बा कहिबा अधिक जावत रत्न एठे अछि एक कथा बिहिले कियाछि युवती रत्न जहा बनी ताहा तो पूरे न देखिली जावत रत्न एठे अछि एक कथा बिहिले कियाछि युवती रत्न जहा बोली ताहा तो पूरे न देखिली जेऊं युवती शिव पूरे से तो अपूर्व तर घरे तेणु ए जावत संपद तिनि भुवन राजपद नारद महामुनि बतई दौंट चिंता चेतना भितर कहले राक्षसराज कौणप सम्राट जलंधर पचारुथल तो कारण आसबार कारण पचारुथल तो ये हूँ आसबार कारण हुए तो तम राज दरबार रे तम राज्य रे सब प्रकार रत्नर संभार मु देखुची हेले गोटाए जिनिसर अभाव अछि आश्चर्यचकित भाव रे चाहिंचे सिंधु नरेश कौणप सम्राट जलंधर कहला कौन अभाव अछि कौन अभाव अछि मुनिवर मो राज्य रे कौन अभाव अछि कहले अभाव अछि कहले हुए तो चतुर्दश रत्न अछि पाउछि हीरा नीला मोती माणिक्य वैदुर्य सब पाइछि से चतुर्दश रत्न पाइला भितरे गोटाए रत्नर अभाव देखुछि कहला कौन अभाव कहला कन्या रत्न एठी नाही कन्या रत्न एठी नाही चाहिछि जलंधर कहला कन्या रत्न ना हां जलंधर मने मने चिंता करुची कौन कहिबाकु चाहुचंती महर्षि कौन कहिबाकु चाहुचंती नारद महामुनि को कन्या रत्न केमितिका रत्न सी सतरे कौन कन्या रत्न मो राजदरबार नाई ये चिंता चेतनार अवकाश मेंटाइबा पाई राजा बचने मुनि बरा बोलंती सुना जलंधर जेते कहिलनु सारी स्त्री मनंक नाम धारी हे हंक रूप एक टोले तुल्य जेनु हे पद तले अंगुले गटी काकु सारी लक्ष्य न हेबे मेते कहले जो रूप वर्णना करिछि मु पार्वतींकर तांक रूप तो हुए तो वर्णना करि पारिबिनि से रूप होउछि एबितिका रूप कांत कमनीय रूप मोहन मोहिनी जति मतिहरा हास्य लास्यमयी ममतामयी रूप नयनरे कोटिए चंद्रर शीतलता मुखरे सौंदर्यर असरंती भंडार घन नील पद्म परि देहर कांति अतुलित अवर्णनीय से मुख शोभा पुणी सुठाम सुढल अंग सौष्ठव आयत चक्षु क्षीण कटि चंपा कढ़ी सदृश अंगुली रक्त सतदल परि सुंदर करतल पाद मुक्ता निंदी दंत पंती विद्युत निंदी हास्य रेखा पुणी जति मतिहरा अपूर्व रूप आउ से रूपर उपमा देवाई मुहे तो असमर्थ आउ देवता माने तांको कौन स्तुति करती जान कहले सर्वदेव मयिंगी देवी सर्वलोक भयापहा ब्रह्मणे विश्वनमिता प्रणमामि सदा शिवा आउ ईशान मातरंग देवी मिशोरी मिशोर प्रिया प्रणतोऽस्मि सदा दुर्गे संसारार्णवतारिणी कले ये संसार रे सबुठारु सुंदरतम स्त्री जदि सृष्टि हेथाय बा सुंदरतम नारी जदि सृष्टि होताय से होचंती शिवंकर घरणी तेणु ये शिवंकर घरणी
शिव होचंती सहजे संसार वैरागी सन्यासी तेणु ये सन्यासी पाखरे सुंदरी युवती सहजे शोभा दिसेनि तेणु ता पाखरु जदि से युवती आसी तो घरे रहिला तेबे जानिबु रे दैत्य रे कौणप सम्राट ये दैत्य पुरीर शोभा आहुरी विवर्धन हब सही कथा को परिप्रकाश करबा को गला बेले गीतरे गीतरे सुंदर भाव रे वर्णना करिसेंति महादेव दास आशीष लक पिता बेहे तरूप देखे होए मोहे आंभे निष्काम तपि जन पार्वती रूपे हेउछन्न विष्णु जे तार रूप चाहे ईश्वर अर्ध अंगे रहे लिभिन पारि तार लीला चिंतारे तनु हेला कला चंद्र आनंद देखि भाली रुद्र मुकुट तले गाली लुचि बसिला मन दृढ़े भावे अभावे छिड़े बढ़े। सुंदर भाव में वर्णना करने को जाए नारद महामुनि से दिन बतई दौंट कहे समस्ते बाट मना होती नारायण किबा ब्रह्मा किबा जतिमती माने तेणु से पार्वती को आणवार व्यवस्था कर कौणप सम्राट आउ धर्य धरी पारानी जलंधर धर्य धरी पारानी डकैला कहला कुआडे गला से राहु कुआडे गला मस्तक विहीन हो हुए तो जनईला देवता मान से तो देवता आउ असुर समर होता पूर्व अध्याय आपण मैंने श्रवण कर डाक शीघ्र दूतपण से जीव जाकर हुए तो महादेव देवदेव शंकर यही खबर देव कौणप सम्राट जलंधर दूत होकर आसीच्छे तुम पत्नी की समर्पण कर सही भावनार उचाट भितर डकैले राहु को आहु आसला बेले गीतरे गीतरे महादेव दास परिप्रकाश कले जो भाषा महादेव दास कहले कार्तिक महात्म्यर कथा टिके श्रवण करिबा श्रवण करंतु गीतरे गीतरे महादेव दास एक कथा न हे भल पण एबे नृपति आज्ञा सुण तुम्भ घरणी हे मवते युवती रत्न रूप कांति राजार योग्यता दिया निश्चिंत तप करु था स्वभाव ज्योति को युवती संगत थिले हे विपति हेमंत नृपति आदेशे राहु चलिला कपिलासे मिलिला जाऊं शिवपुरे नंदी जे शिला सिंह द्वारे तांकु कहिला दूत बेगे नंदी जे जणाए रुद्र आगे ठियाई छि नंदी पहुंची गला राहु दूतपण रे जाइछि जाइकरि कहिला देवदेव महादेव को भेटा को मुझे कौणप सम्राट जलंधर दूत आज्ञा देदेला कहला जाओ भेटब तो जाओ दूत पणरे आसीच जाओ भेटब जा पहुँचीगला देवदेव महादेव का आगे परिप्रकाश कला राक्षसर भाषा कहला हे प्रभु हे अकर्म कर्मदायक मंगलमय भगवान शंकर आम राक्षस सम्राट जलंधर मत दूत रूप से पठाई कहले कहीं आपणकर पत्नी जगतर जगत बंदनिया माँ पार्वती की मुझे अर्पण करदेवी कौटी ना जलंधर पाखे पत्नी हे जलंधर आपण यही बसिक तपस्या करुवे आड़े जीवन तपस्या कहीं विघ्न घटेबन कहीं संसार रे सन्यासी हे संसार रखिक कौन लाभ आपणकर आपण तो सहते सहज हो संसार वैरागी सन्यासी तेणु आपण पाखे ये स्त्री रत्न शोभा पाऊनी या जलंधर राजा मन बल राक्षस सम्राट जलंधर मन बल एक कहीदेला बेलू हठात कोपानल भितर दग्धीभूत हवाक लगिले भगवान शंकर शंकर हृदय शंकर प्राण हूँ ये पार्वती महाराणी पार्वती बिना शंकर स्थिति ना शिवा बिना शिव अशिव तेणु यही भावर उचाट भितर कहले गोटाए जन्म जाइची
सती के हरई पार्वती पाई पुणी आसीचु एडे बड़ आस्पर्धा राक्षस पत्नी करने मु समर्पण करदेवी पत्नी की पुरुषार्थ रे कलंक लगेबी हे पारिबनी कहले किए पठाई दूत करी तत्ते जलंधर ना आग तत्ते मारिबी। एक चिंता कला बेल दूत हाथ जोड़ा कहला प्रभु प्रभु मते मारे कौन लाभ कौन लाभ मु दूतपण से आसी प्रभु समय इंगित दे दूतर कथा को निश्चित भाव में श्रवण करने आगामी अध्याय तेणु से अध्याय को विराम देवा गला बेले टिकिए हरिनाम भितर निमज्जित हवा हरि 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 घोषा पाप तप नाश शरण सरोज पादे शरण सरोज पादे ये तो बलि भाव आउ न मिलिब न मिलंती हरि देगे न मिलंती हरि बेगे बोल हरि बोल हरि बोल हरि हरि बोल बोल हरि बोल हरि बोल हरि हरि बोल बोल के सब माधव गोविंद बोल बोल के सब माधव गोविंद बोल बोल हरि बोल हरि बोल हरि हरि बोल बोल हरि बोल हरि बोल हरि हरि बोल। श्री कृष्ण अर्पणमस्तु जय श्री कृष्ण जय श्री कृष्ण जय श्री कृष्ण। Thank you.